वेलकम टू माय चैनल ऑल इन वन माय स्टाइल। तो आज से मैं रेस्पिरेटरी सिस्टम्स डिसीज़ स्टार्ट कर रही हूँ, मतलब कि श्वसन तंत्र के रोग। तो पहला टॉपिक मेरा है कफ, मतलब खांसी, जो मोस्ट कॉमनली अभी इस सीज़न में देखने मिलता है। तो कफ क्या है? तो कफ लंग्स के इन्फेक्शन या गले का इन्फेक्शन से होता है, मतलब कि सेकेंडरी सिम्टम है लंग्स या गले के इन्फेक्शन का। कफ खुद में कोई डिसीज़ नहीं है, पर ये दूसरी डिसीज़ के सिम्टम हैं। अब कफ के कॉजेज़ क्या है, मतलब कफ या खांसी किसकी वजह से होता है? या तो पेशेंट को टॉन्सिलाइटिस हो, स्ट्रेप थ्रोट हो, कॉमन कोल्ड हो, लैरिंजाइटिस, वायरल इन्फेक्शंस जैसे कि चिकन पॉक्स, मीजल्स, मोनोन्यूक्लियोसिस हो, वूपिंग कफ मतलब काली खांसी, एलर्जी हो किस चीज़ की, डस्ट एलर्जी, अस्थमा हो, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो या ट्यूबरक्यूलोसिस हो। नाउ टाइप्स ऑफ कफ्स। तो कफ खांसी के कितने प्रकार है? कॉमनली खांसी के 3 प्रकार हैं। ड्राई कफ मतलब सूखी खांसी, मोइस्ट कफ बलगम वाली खांसी जिसमें स्पुटम बाहर आता है, वूपिंग कफ काली खांसी, दौरे के रूप में आने वाली खांसी, मतलब कि एकदम से अगर स्टार्ट हो जाती है खांसी तो वो खांसी जल्दी बंद नहीं होती और पेशेंट खांस के थक जाता है ना। व्हाट इज़ ड्राई कफ? तो ड्राई कफ में खांसी आती है पर उसमें स्पुटम नहीं आता, या फिर बहुत खांसने पे थोड़ा सा स्पुटम आता है। पेशेंट को चेस्ट में कंजेशन फील होती है, हेडेक रहता है, और उसमें अगर आप सुनोगे तो साई की वॉइस आती है, पेशेंट को सुनाई देती है। खांसी बार बार आती है, खांसते वक्त काफ़ी पेन होता है, मतलब कि अगर उनको ड्राई कफ हो गया है तो उसको बार बार खांसी आएगी तो चेस्ट के मसल को इसके मसल हो गए वो खींचने लगेंगे, उसकी वजह से पेन रहता है। नाउ व्हाट इज़ मॉइस्ट कफ? मॉइस्ट कफ मतलब बलगम वाली खांसी या जिसमें स्पुटम निकलता है। तो इस प्रकार की खांसी में स्पुटम आराम से निकलता है और कुछ में अधिक मात्रा में निकलता है, मतलब कि बहुत ज़्यादा निकलता है। ये कब होता है? तो मोस्ट ऑफली ये ड्राई कफ के बाद होता है, जिसमें रेस्पिरेटरी सिस्टम की म्यूकस मेम्ब्रेन में सेंसिटिविटी हो जाती है, इसकी वजह से म्यूकस ज़्यादा निकलता है। अब वो वूपिंग कफ, तो वूपिंग कफ को काली खांसी या कुकर खांसी भी बोलते हैं। तो वूपिंग कफ एक प्रकार का इन्फेक्शन डिसीज़ है जो कम्युनिकेबल है, जिसमें खांसते वक्त कफ आता है तथा सांस लेते वक्त वूप की आवाज़ सुनेगी। अगर आपने पेशेंट को अगर देखा है, चेक किया है या फिर फ्यूचर में करोगे, तो जब आप उसको चेक करोगे तो आपको वूप जैसी आवाज़ आएगी, या फिर वो सांस लेगा तभी आपको वूप जैसी आवाज़ आएगी। अब इंस्ट्रक्शन क्या है? तो कफ के कारणों को लेके ही आप उसकी ट्रीटमेंट शुरू करिए। हल्का गर्म पानी पीना चाहिए, या फिर पेशेंट को स्मोकिंग या अल्कोहलिज्म हो तो वो छोड़ देनी चाहिए। बेड रेस्ट करना चाहिए, स्पाइसी या फ्राइड फूड को अवॉइड करना चाहिए, न्यूट्रिशन रिच डाइट लेनी चाहिए। अब हम इसकी ट्रीटमेंट देखेंगे, तो ट्रीटमेंट हम तीनों की देखेंगे। फर्स्ट हम ड्राई कफ की ट्रीटमेंट देखेंगे। ओके, तो ड्राई कफ में मोस्ट कॉमनली जो ये कंटेंट धराते हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हाइड्रोब्रोमाइड, फिनाइलफेराइन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरफिनेरामाइड मिलेट, ये 3 कंटेंट धराती हुई सिरप या फिर गोली आप सुबह शाम दे सकते हो। सिरप 3 टाइम दें, सुबह दोपहर और शाम, और गोली आप 2 टाइम दे सकते हैं। या फिर गुआफेनेसिन, डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हाइड्रोब्रोमाइड, एमोनियम क्लोराइड और क्लोरोफिनेमाइड वो कंटेंट धराती सिरप आप दे सकते हैं। फिर मॉइस्ट कफ की ट्रीटमेंट हम देखेंगे। मतलब मॉइस्ट कफ अगर आपका क्या कहते हैं स्पुटम बाहर आता है तो उसके सिरप के कंटेंट ड्राई कफ के सिरप से अलग होंगे। उसमें आप टर्ब्यूटेलाइन सल्फेट और ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड जो कंटेंट धराते हैं वो ले सकते हैं, या फिर वो कंटेंट की गोली ले सकते हैं आप। और एक सिरप चेस्टोन प्लस आते हैं जिसमें गुआफेनेसिन, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और टर्बिटोलाइन
वो वूपिंग कफ के लिए अच्छे होते हैं। वैसे भी एमोक्सिल सिरप मॉइस्ट कफ और वूपिंग कफ के लिए अच्छी है, इफ़ेक्टिव है, वो आप दे सकते हैं। और ये तो हुई कफ़ की बात। अब कफ़ है तो आपको उसमें अगर ज़्यादा कफ़ है तो एंटीबायोटिक का आपको उपयोग करना नेसेसरी, या फिर मान सकते हैं कि अगर कफ़ को जल्दी मिटाना है तो एंटीबायोटिक तो चाहिए ही। तो उसमें आप कौन सी एंटीबायोटिक ले सकते हैं? मोस्ट कॉमन एमोक्सिसिलिन, फिर इरिथ्रोमाइसिन है, लीवोफ्लॉक्सेसिन है, सेफाड्रॉक्सिल है, सेफोड्रॉक्सिल है, डॉक्साइम है, सेफिक्साइम है। ये सारी जो एंटीबायोटिक है वो कफ में सुबह शाम देनी चाहिए 3 या 5 दिन अकॉर्डिंग टू डिसीज़ और अकॉर्डिंग टू कफ। अब अगर कफ के साथ उसे बॉडी एक है या फिर बुखार है तो आप उसके हिसाब से ये 3 कंटेंट धराती टैबलेट दे सकते हो, पैरासीटामोल, फिनाइलफेनेमिन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनेमाइड। अगर इससे भी खांसी कंट्रोल में नहीं आती तो आप उससे इंजेक्शन मोनोसेप यानी कि सेफ्ट्राइक्सन धीरे धीरे सिरामाइड में दे सकते हैं सुबह शाम। अगर बहुत ज़्यादा है जो कंट्रोल में नहीं आती फिर ही ये इंडिकेटेड है। अगर इससे इतनी ट्रीटमेंट से भी अगर पेशेंट को फ़र्क ना पड़े या फिर उसको कोई इम्प्रूवमेंट ना आए तो इन्वेस्टिगेशन कराने चाहिए, जैसे कि स्पूटम AFB, कल्चर ब्लड शुगर, HIV टेस्ट, एक्सरे HB और WBC ESR। ओके, अगर ये वीडियो आपके लिए इफ़ेक्टिव और आपके लिए इम्पोर्टेंट हुआ हो, कुछ भी हेल्पफुल हुआ हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब इट। थैंक यू।